हाय दोस्तों, मैं आज बताने जा रहा हूँ कि जियो फ़ोन में आप कोई भी रिंगटोन डाउनलोड करके कैसे कैसे उसको अपनी रिंगटोन के रूप में सेट कर सकते हैं। आपको वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, और लाइक तो करना ही है, करना ही है। चलो शुरू करते हैं इसी के साथ हमारा वीडियो। आपको सबसे पहले अपना नेट ऑन करना है, बाद में आपको जाना है गूगल पर। गूगल में आपको जाते ही बॉक्स में एक बॉक्स थी, वहाँ पर आपको सर्च करना है रिंगटोन रिंगटोन मोबाइल मोबाइल डॉट डॉट कॉम रिंगटोन मोबाइल डॉट कॉम। आप सर्च करते हैं, इस फर्स्ट नंबर पर जो वेबसाइट आती है उस पर क्लिक कीजिए। और आपको जो जैसे आपको तेरे दर पर सनम रिंगटोन डाउनलोड करनी है, इस पर क्लिक करो। बाद में खुल जाता है। आपको ये क्या करना है कि यहाँ पर नीचे 4 तरह का ऑप्शन मिल जाते हैं। सेट रिंगटोन, MP3 रिंगटोन डाउनलोड और MP4 डाउनलोड। तो आपको क्या करना है, MP4 डाउनलोड करना, MP4 पर क्लिक करना है। मैंने कर लिया है। तो ऊपर देख सकते हैं कि डाउनलोड हो रही, और हम बाहर आ जाते हैं। ये डाउनलोड हो गई। फिर आपको जाना है संगीत में, म्यूजिक में। यहाँ पर आप जाएंगे तो आप यहाँ से इसमें जाना आपको। फिर यहाँ पर आ रहा नहीं है, मैं माफ़ी चाहूँगा। आपको सेटिंग में जाना है, फिर वहाँ से आपको डिवाइस ऑप्शन मिल जाता है। वहाँ पर आपको नीचे डाउनलोड्स मिल जाता है। वहाँ पर ये देख, पहले पहले नंबर पर तेरा नाम खोल है, शुरू हो गई है। यहाँ पर विकल्प का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर विकल्प रिंगटोन के रूप में सेट करें, ये आ गया। सेव करें बस, ये अब हो गई है सेव। अब ये हो गई बस सेव।